तुम दोनों बाहर आ जाओ, नहीं तो मैं चंगू को मार मार के बैगन का भरता बना दूंगी। मैं बस 3 तक गिनूंगी। 1 2 3। नहीं आए बाहर, ये देखो फिर मैं क्या करती हूँ। चंपा बेबी मैं आ गया, ये देखो। अगर आप एक जीनियस हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर आप एक गधे हो तो रहने दो फिर। अगर आपको लिखना आता है तो कमेंट में अपने अपने देश का नाम जरूर बताना। चंपा बेबी हिम्मत है तो जरा आके मार के दिखा मुझे। तू रुक, वहीं मैं आ रही हूँ। मंगू रस्सी खींच। मंगू चंगू को उठा, भाग यहाँ से।